आज मैं अपने फिश रूम आया तो मैंने देखा मेरी ऑस्कर के मुंह में एक लिजर्ड थी। ये लिजर्ड कल मेरे सामने मेरे फिश रूम में घुसी थी, लेकिन मैंने एक्सपेक्ट नहीं किया था कि नेक्स्ट डे ये मेरे ऑस्कर के मुंह में मिलेगी। इसकी टेल भी टैंक में कटी हुई पड़ी थी और ऑस्कर ने भी इसे काफी स्ट्रांगली होल्ड किया हुआ था और ऐसे में इसे फोर्सफुली रिमूव करना रिस्की हो सकता है। एक बार ऑस्कर ने इसे खाना स्टार्ट कर दिया तो पैरासाइट रिस्क रहेगा ही, चाहे वो पूरी लिजर्ड ना भी खाए। ये लीड के गैप में से एंटर हुई होगी और एक ऑस्कर फिश के मुंह में जो भी चीज फिट आ जाए वो उसे खाने की पूरी ट्राई करती है। अगर आपके साथ भी कभी ऐसा कुछ हो तो अगले कुछ दिनों तक आपको टैंक की सभी फिश को अच्छे से मॉनिटर भी करना होगा और जरूरत पड़ने पर उन्हें ट्रीट भी करना होगा। अगर इन्फेक्शन ना भी हो तो ब्लोटिंग के चांसेस स्टिल हाई रहेंगे और ऐसे केस में आपको अगले 2 दिन तक अपनी फिश को फीड नहीं करना चाहिए। स्टे ट्यून्ड फॉर मोर अपडेट्स।